पता नहीं क्या कब्ज हो गया यार। बड़ा आवाज़ ही आता है। ये तो कुछ भी नहीं आ रहा अभी। मैंने क्या करा? आप वाहियात किस्म की फायरिंग कर रहे हो, मुझे बोल रहे हो। मैंने क्या करा? आप वाहियात किस्म की फायरिंग कर रहे हो, मुझे बोल रहे हो। हाँ, पागल क्या मतलब है यार? आप बातें मार रहे हो, मुझे क्यों बोल रहे हो? आगे नहीं कर सकते अभी और किसी देर के यार मैंने करा क्या है, मुझे ये तो बता भैया दो। यहाँ खड़े होके पादरे हो, बोल रहे मैं करा अबे क्या? यार तुम पादरे हो गए भाई, क्या कान बज रहे हैं क्या? अबे मैं क्यों पादरूंगा तुम्हारे पास आके यार? कर रहा है तुम पादरे हो इतने बड़े बड़े यार, अल्लाह माफ़ करे, हुई वाहियात किस्म की आवाज़ें निकाल रहे हो, मुझे बोल रहे हो यार तुम। ठीक बात कर रहे हो? वो कर रहा है ऊपर से यार। अबे भाई मैं क्यों मारूंगा यार? पादे अजीब बात कर रहे हो यार तुम। यार भाई तो यार पेट का निज़ाम बड़ा ख़राब हुआ है। ऐसी ख़तरनाक आ रही है कल रात से पादे। अरे इतनी लंबी लंबी पादे आ रही है, बहुत लंबी लंबी पादे आ रही है कल रात से। बाथरूम जा रहा हूँ, कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा, कब्ज़ हो गया है ख़तरनाक वाला। हाँ, पेट का निज़ाम बड़ा ख़राब हो रहा है। तो बाथरूम है इधर पे? हाँ, तो पता नहीं क्या कब्ज हो गया यार। बड़ा आवाज़ ही आता है। ये तो कुछ भी नहीं आ रहा अभी। कल से ऐसे मोटे मोटे, अल्लाह माफ़ करे ना, कब ऐसा कब्ज हो गया, निकल नहीं रहा है सामान। फ़ायदा नहीं है जाने का, आएगा ही नहीं। क्या हो गया भाई? गाली क्यों बक रहे हो? हाँ तो भाई आप गलती उल्टी सीधी हरकत बाद में पादरे ऊपर से मेरे पे नाम डाल रहे हो। अबे तो तुम गाली क्यों बक रहे हो मेरे भाई? तुम पादरे हो यार, मुझ पे क्यों नाम डाल रहे हो तुम? भाई माफ कर यार। क्या माफ क्या कर? मैं तुमसे क्या चंदा मांग रहा हूँ? क्या माफ कर? हैं? हाँ, अबे डॉक्टर के पास गया था यार, पिछले हफ्ते हुआ था। डॉक्टर के पास गया, उसने ऐसी गोलियां दी, मुझे मोशन लग गए पतले वाले, पानी से भी बदतर। हाँ तो अपनी ज़िंदगी में फर्स्ट टाइम मैंने ऐसा देख रहा हूँ कि दमदमादम चल रहा है अपनी पूरी लाइफ में। अबे यार ऐसा लग रहा है कोई चीज़ अंदर ना यूँ घूम रही है, यूँ घूम रही है कोई चीज़। अरे यार तुम मजाक कर रहे हो यार हमसे? ये हालत ख़राब हुई है, तुम मजाक कर रहे हो? खान क्लिनिक? क्या ये क्या कब्ज़ का इलाज करते हैं? कौन सा है ज़रा बता दो। खान क्लिनिक
चलो खुल जाए तो दिखा दें। पठान भाई ये बेहतरीन इलाज करेंगे। पठान पठान है ना, पठान है। क्या बताऊं भाई, ये देख रहे हो तुम, अंदर से ना चूल्हा बोल रहा है। आतुड़ियों से, समझ रहे हो? हाँ, बाकी एक क्वालिटी है इसमें, तुमने भी नोट करी होगी, बदबू नहीं है बात के अंदर। ये एक हफ्ते से जो मसला है, हारन वाली है, बदबू नहीं है। जबरदस्त है यार। मामा आप लोगों को कोई परेशानी तो नहीं हो रही ना, बदबू तो नहीं आ रही ना? मेरी वजह से परेशानी तो नहीं हो रही कोई? हाँ, कौन सा बाथरूम? आप लोगों को बदबू तो नहीं आ रही ना? आ रही है बदबू? यार मैं ऐसा इंटरनेशनल मारता हूँ, बदबू नहीं आती। ये क्वालिटी है मेरी, इंटरनेशनल पाद होता है, इसमें बदबू नहीं होती। ये देखो भाई, मजाक कर रहा है, कैमरे में देख के हाथ हिला दो। मामा मेरा पेट का निज़ाम बिल्कुल सही है। ये हम इसमें से आवाज़ निकाल लिए थे, आपके साथ हमने किया है मजाक। वो लगा हुआ कैमरा, वो लगा हुआ, हाथ हिला दें, हाथ हिला दें, मुस्कुरा दें, यहाँ पर होगा आप। हाथ तो हिला दें, हाथ तो हिला दें मोहब्बत में यार। के पास जाओ खाना। अबे भाई मजाक कर रहा था, मजाक। यार मुझे मजाक कर रहे हो यार। वो लगा हुआ कैमरा, हाथ हिला दो कैमरे में, वो लगा, अच्छा अच्छा अच्छा। हाथ हिला दो।